ये देखो भाई दोस्तों, आज भाई बहन कुछ अरे वाह, फिर तो डोसा बहुत खाने मजा जा आएगा। रहे हैं, वो भी दुनिया का सबसे बड़ा डोसा। वाह मजा आएगा। ओए कब आएगा अपना डोसा? वाह अरे तेरे पीछे ही पापा है। पापा इतना आ बड़ा गया। डोसा। अरे ये कितना दोस्तों बड़ा वीडियो को है। जल्दी से यार, लाइक कर हम इतने दो। बड़े डोसे को कैसे खाएंगे? एक काम कर, आधा तू यहाँ आधा से करके शुरू कर, खाओ मैं यहाँ से भैया, शुरू करता आधा हूँ। आधा चल। करके ओए खाओ। अभी रुक दोस्तों जा, चैनल को पहले सब्सक्राइब इसमें जरूर करना। कर ले। इसमें मसाला थोड़ी भरना है। इसको अरे यार तोड़ के इतना इसको बड़ा आप लगा लोगों के ने खाना देखा है। था क्या इससे अच्छा पहले? ऐसे खाना है क्या? मुझे तो मजा आ चलो गया अभी भाई से देख खाना के। शुरू करें। वाह इतना बड़ा।